अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप सब। तो फाइनली मैं हूं अभी पाकिस्तान में। तो अभी मैं जा रहा हूं लाहौर। मैंने अपनी गाड़ी का कुछ काम करवाना है, तो मैं फिर आपको दिखाता हूं मैं क्या क्या काम करवा रहा हूं। और मैं अभी जा रहा हूं मेगा मोटर स्पोर्ट्स, ये है लाहौर में। तो मेरा भी फर्स्ट टाइम है उधर उस शॉप पे, तो मैं देखता हूँ उधर कैसा एक्सपीरियंस जाता है। तो अभी हम पहुंच गए लाहौर। अभी मैंने जाना है मेगा मोटर स्पोर्ट, तो वो अभी पास ही है, तो उधर चलते हैं। अभी मेगा मोटर स्पोर्ट्स हम पहुंच गए हैं। ये है मेरी सिविक, तो इसकी बैकलाइट भी चेंज करवाई है, फुल ब्लैक है। और वोसन के रिम डालें। तो फाइनली गाइस ये स्टीयरिंग लग गया कार्बन फाइबर। ये इंडिकेटर के लिए, और ये टेस्ला स्क्रीन लगवाई है। ये सारा कार्बन फाइबर। ये डोर पैनल भी सारे कार्बन फाइबर। ये तो खैर दोनों पहले के लगे थे, लेकिन ये अभी ये लगवाए साइड वाले डोर पैनल, और ये सारा कार्बन फाइबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी लाहौर की ट्रैफिक का ज़रा मज़ा हम ले लें। ऑरेंज ट्रेन भी ओपन हो गई, ये उसका ब्रिज है। अभी हम लक्ष्मी चौक हैं। तो अभी हम जा रहे हैं माल रोड पे। मेरे साथ हसनैन भाई बैठे हैं, इन्होंने जाना है अपने डॉक्टर के पास चेकअप के लिए। तो अभी हम जा रहे हैं DHA। तो गाइस अभी हम आए हैं PF चेंज। पहले डॉक्टर के जाना, लेकिन वो टाइम हम लेट हो गए थे, 6 बजे की अपॉइंटमेंट थी, तो इसलिए अभी वहाँ पे लेट हो गए, नहीं गए। तो अभी हम PF चेंज पे आए हैं। तो हमने ऑर्डर किया था डायनामाइट श्रिम्प्स और चिकन फ्राइड राइस। तो अभी मैंने तो खा लिया है, अभी हसनैन भाई का वेट कर रहे हैं।